चीज मना होगी हम वही करेंगे। तो भाई बिल्कुल ही ख़राब, तो इसको हम जल्दी से वो कर देते हैं, कहीं ख़राब हो जाए ऊपर। और हेलो दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम है जॉनी, आप देख रहे हो जॉनी टेक थेरेपी। स्वागत है आपका अपनी एक और नई वीडियो में। और गाइस, आज हम दोबारा टेस्ट करने वाले हैं हीरा 4 प्रो को, जो कि एक फ्लोबिट्स का प्रोडक्ट है। और काफ़ी बंदे बोल रहे हैं यार ये भाई तेरे को पैसे मिले। तो भाई जो ये बंदे बोल रहे हैं, तो पहले उनसे रिक्वेस्ट है मेरे से ना फालतू बकवासबाजी ना करो, कोई पैसे वैसे नहीं लिए मैंने, ठीक है। और वो फ्लोबिट्स वाला बंदा है भी नहीं ऐसा मेरे हिसाब से पैसे देता होगा लोगों को। तो भाई स्टार्ट करते हैं। और बात रही मेरा हीरा 4 प्रो भी भाई ठीक होके नहीं आया अभी, तो अभी सॉरी हीरा 4 मिनी अभी तक ठीक नहीं हुआ। तो आज हम टेस्ट करेंगे इंग्लिश, मतलब इंग्लिश में EDM होगा, फिर आएंगे थोड़े से ट्रैप, फिर आएगा पंजाबी, फिर आएगा यूट्यूब और मूवी सेक्शन, ठीक है। तो अलग अलग सेक्शंस में टेस्ट करेंगे। तो फटाफट भाई स्टार्ट करते हैं टेस्ट। और भाई वीडियो को लाइक कर दो, तुमसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दो। और जल्दी मिलते हैं नए प्रोडक्ट के साथ। मंगा रखा है मैंने कुछ, बाद में दिखाएंगे। Baby, it's you and I. अरे वो हीरा 4 मिनी ठीक करके नहीं दे रहा। निकल गया। शैतान बुरे जने समझ आता पैगाम कैसे छोड़ा मैंने इन्हें हैरान गुरुग्राम करा मैंने पहला पूरा मैदान ढेर मिलांगे रब जाने कब दिन आए नी कच्चे पक्के राह थे बेबे बनी तेरी बेबे सिस्टम छोड़ के जो गए मुझे हावल मिस्टम और नखरे ना भाभी और सब यहाँ वाकिफ है आंखें गुलाबी और भाई तेरा आतिफ है थोड़ी पतलो पट देसी
अब ये ग्रिल स्पेस है ना, ये सनरूफ है। हाँ हाँ, अरे बनेगी, लिटरली बनेगी। ये सरिया है ना जो, ये कटेगा और यहाँ पे ना पूरी सनरूफ बनेगी, बटन से खुल जाएगी। आराम करके थक गया तो थोड़ा काम कर लो, दुकान में जरूरत पड़ती है। भाई भैया, वहाँ आपका फोटो क्यों नहीं है? और जो चीज मना होगी हम वही करेंगे। रिंगल जी, आ देख पापा, अम्मी। सील, और ये किसी भी टेस्ला कार की कॉपी नहीं है। जी हाँ, बताऊंगा आपको कैसे, और ये भी बताऊंगा क्या अच्छी दोबारा चेक करते हैं, शायद 30 पे रुक गई थी ये। तो भाई इस बंदे ने लिखा हुआ 35 हर्ट्ज पे चीप सब लोअर वॉल्यूम। ठीक है, तो इसका मतलब ये है, अगर बिल्कुल ही बकवास वूफर होगा, सब वूफर होगा, तो बिल्कुल ही कम आवाज़ आएगी। लेकिन अभी 35 हर्ट्ज पे इसका रिस्पॉन्स सही आ रहा है। थोड़ी आवाज़ तेज़ करता हूँ, आपको तभी पता लगेगा। मैं थोड़ा यार रहता हूँ ना, मैं डर के कि कभी मेरा हीरा 4 मिनी भी रिपेयर होके नहीं आया, कहीं इसको भी ख़राब कर दूँ मैं। तो एक बार पीछे करते हैं इसको दोबारा। भाई कान बज गया यार इसकी बेस से। पे थोड़ी हालत ख़राब। 40 नहीं 40 पे भी ठीक है, 35 पे भी ओके है, ओके नहीं 25 पे इसकी हालत ख़राब होगी, 20 पे तो भाई बिल्कुल ही ख़राब। तो इसको हम जल्दी से वो कर देते हैं, कहीं ख़राब हो जाए वूफर, और इस वीडियो को हम सेव कर लेते हैं। तो गाइस आपने सुन लिया होगा कि हीरा 4 प्रो के में कैसी ऑडियो आ रही है। देखो भाई इसकी लाउडनेस तो देखो बहुत ज़्यादा, 31 से ऊपर नहीं कर पा रहा मैं इसको। एंड आपको मैंने बेस फ्रिक्वेंसी भी सुनाई, ये मैक्स जो इसकी लोअर फ्रिक्वेंसी जाती है 35 हर्ट्ज जाती है, उससे नीचे इसका रिस्पांस ज़्यादा अच्छा नहीं हो पाता। तो मैं बताऊंगा आपको आसान अक्षरों में, जो इसकी डीप बेस है वो डीप इतनी नहीं जा सकती जितना मतलब हम यूँ कहें कि 30 से नीचे जो फ्रीक्वेंसी आ जाएंगी, अगर ये उतना चले जाता ना, और ये तब जाएगा जब इसके अंदर एक सबवूफर इंस्टॉल होगा। जैसे ही मेरे हिसाब से हो सकता है फ्लोबिट्स वाले पाजी हीरा 5 प्रो मैक्स में, ठीक है, लगा रहे हो सबवूफर लगा रहे हो भाई। अभी तक तो रिवील नहीं करा, क्योंकि सबको पता है भाई मार्केट में बैठे हैं वो सब एक दूसरे का डिज़ाइन कॉपी करने लग जाते हैं। तो ये कुछ इस तरह भी होता है। और रही बात ये चाइनीज़ मैन्युफैक्चरर जो अपने होते हैं, वो हो गया जेब्रॉनिक्स और बोट, ये बहुत ऊपर के टेक्नोलॉजी है भाई, इनसे थोड़ा सा मुश्किल है यार compete करना, क्योंकि ये बहुत ही हाई क्वालिटी मटेरियल होते हैं। तो अगर मैं क्लैरिटी में नंबर देना चाहूँ तो 10 में से नहीं, आज हम 5 में से करेंगे बातचीत। क्लैरिटी है इसकी 3.5, क्लैरिटी में बेस में मिलेंगे इसको 5 में से 4। ओवरऑल देखा जाए तो भाई इसको 5 में से 4 नंबर ही मिलेंगे। और काफ़ी लोग बोलते हैं
कि इतने में 15,000 में 12,000 में हम अपना एक साउंड सिस्टम बना सकते हैं। भाई तुम्हारे पास इतना टाइम होगा, हर किसी बंदे पे इतना टाइम नहीं होता और इतनी नॉलेज नहीं होती कि अपना एक एक कंपोनेंट लाके तुम अपनी एक खुद से एक घर पे टावर बनाओ। तो थोड़ा समझने वाली बात है ये। और रही बात जिसको नॉलेज है, अच्छी बात है, जिसको नहीं है वो यार कंपनियां भाई बैठी इसलिए हैं, सामान बनाती हैं अपना बेच रही हैं। और फ्लोबीट्स यार नाम तो सही कमा लिया फ्लोबीट्स ने। और अगर किसी को, अरे हाँ, काफ़ी लोग मेरे को बोल रहे थे धूम 3 बेचो। ये रहा भाई इंस्टाग्राम का हैंडल, इस पे जाके मेरे को फॉलो कर लो। भाई इतने सस्ते में बेचा था ना मैंने अपना धूम 3, 7,500 रुपये में बेच दिया था मैंने। 7.5 भाई, सब्सक्राइबर्स के लिए मैं क्या क्या नहीं करता। लगे रहो भाई। चलो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो।